गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ ए। ठीक, मैं आपसे एक क्वेश्चन पुट अप कर रही हूँ। हाउ मैनी वॉवल्स, वॉवल्स कितने होते हैं? 5। कितने होते हैं? 5। कौन कौन से? ए, ई, आई, ओ एंड यू। ए, ई, आई, ओ, यू। आप अपने फिंगर्स पे काउंट कीजिए। ए, ई, आई, ओ, यू। ठीक है, तो उसमें आप सबसे पहले कौन सा साउंड है? साउंड ऑफ ए। देखिए, ए मैन, एम ए एन, ए मैन। मैन मीन्स क्या होता है? आदमी। अ, आर ए टी, क्या होगा? रैट। अ रैट। रैट मीन्स क्या होता है? चूहा। नेक्स्ट, अ वैन। अ मीन्स एक और वैन मीन्स गाड़ी। वी एन वैन। अ वैन, एक गाड़ी। नेक्स्ट, अ बैग। अ बैग, बी ए जी। अ मीन्स एक और बैग मीन्स क्या होता है? आप लोग अपनी बुक्स किस में रखते हैं? स्कूल आते हैं किस में रख के लाते हैं बुक्स? वी कीप आवर बुक्स बैग। ओके। नेक्स्ट, अ पेन, पी ए एन, पेन। आपने देखा होगा आपके घर में फ्राई पैन है ना? अ फैन, एफ ए एन, फैन। फैन मीन्स क्या होता है? पंखा। फैन मीन्स क्या होता है? पंखा। तो ये है साउंड ऑफ ए। अदर्स देखिए, मोर ऑल्सो एच ए टी, एच ए टी, हैट। हैट मीन्स क्या होता है? हैट मीन्स टोप। एम ए एन, मैन। मैन मीन्स आदमी। बी ए टी, बैट। बैट मीन्स बल्ला। सब में कौन सा साउंड आ रहा है? साउंड ऑफ ए। सी एन, कैन। सी ए टी, कैट। वी ए एन, वैन। आर ए टी, रेड और पी ए एन, पेन। एम ए टी, मैट एंड एफ ए एन, फैन। आपको इसको रीड करना है, पढ़ना है।